लाइट हाय फ्रेंड वेलकम न्यू अनदर ब्लॉग। तो बाइक वीडियो उठे बनईबी ये सब फगड़ी देख एटा चादर घोड़ी के काक करना केते नहीं तक तो जे गाड़टा आगुरी चलाऊे से गाड़टा वीडियो देखो एटा नहीं आगे आगुरी चलता खराब हो तो टायर लगे और ट्यूब नहीं टायर ट्यूबलेस टायर लगे तो R15 नहीं तो आगे सुजुकी गाड़टा जे आगुरी चलाऊे जे जानते वीडियो देखी जे मत चिन्ह थो से जानी आगुरी किए गाड़टा चलाऊे किए गाड़टा नहीं तो से गाड़टा तो बहुत दिन चलैनी 6 मास पाखा 5 मास हो तो चलैनी सेमती अच्छी तार पछ टायर कंडीशन भल नहीं आउ डिस्क ब्रेकटा नुआ लगे से आगटा जे लिवर जे जेटी थाए ऑयल गा से खराब हो तो सेटा लगे आउ वायरिंग रो किसी गोटे प्रॉब्लम अच्छी डिफेक्ट अच्छी तो सेटा टे काम करते हे आउ किस आउ टायर नागब आउ गियर ठीक से पड़ूना तो सेटा देखा केमती किस हो जा बारिपदा ना धूमसाई नहीं जी मुझे देखुची केटा भल पड़ो कम पैसा हो पार तो सहीटा करी तो शोरूम तो बहुत पैसा शोरूम मुझे नहीं हम ना शोरूम मत नहीं हम कहीं शोरूम जो कमटा हुए से बाहर हो पारे शोरूम में बहुत खतरनाक कम माने कौन शोरूम में सब मत जानी था तो जो कौन शोरूम हो पार से कौ जगह हो पारे तो शोरूम भल टे सर्विस लगे पैसा टे बेसी नहीं बाकी सर्विस हुए भल तो कि गाड़टा आप देखी चलो कि गाड़टा कथा कहती तो एटा भी नहीं एटा भी नहीं यही गाड़ी कथा कहती देख तो मुझे गाड़ी कथा कहती देखा तो तार गोटे टायर लगे नुआ टायर लगे टायरटा पूरा डेंट हो पाँप रोनी मैं आग टायरटा आगटा चढ़ो ना थाऊ किसी दिन पर लगे तो आग टायर अच्छी ठीक अच्छी टायर बीट खाई पुना है तो या पाख तो बेसी खाई या पाख तो बेसी खाई देख R15 देख या पाख तो बेसी खाई टी अच्छी तो किसी दिन चलो तो हाँ यहाँ भांगी यहाँ देख देख ये टाँगी टाँगी आउ वायरिंग यहाँ टे लाइट प्रॉब्लम कर वायरिंगटा खोलिकी मुझे देखी यहाँ हूँ ना शोरूम नहीं जी न पारे ये पाखटा ये तारटा कनेक्शनटा अच्छी लकटा से कार्बन हो बोधे तो यहाँ गियर ठीक से पड़ून थे थे गियर पड़ जाऊँगी भी न्यूट्राल देखा सेमती चलई कि दिन चलई 2-3 दिन चलई पाखापाखि खाली चलती यू जाए इे सियाड़े पाखापाखि 3-4 किलोमीटर तो गियर थिले भी से न्यूट्राल देखाई थे सब नहीं थे तो थे ठीक है मुझे भावुँ देखा किस हो सेंसरटा काम करूँ ठीक से न शोरूम नहीं देखी सेठी आग ऑयल सब धरी सकर खराब होना ऑयल खराब ये डिस्पेड ऑयल बाहर जाती तो सेटा देखते हे शोरूम नहीं हम देखा तो चलो तो नेक्स्ट पार्ट आप देखे देवी तो सहीटा किस किस कम हम तो केतबे जीवी के दिन वीडियो पाने तुम इंटरेस्ट अछि 5 वर्ष गोटे वीडियो के मन कला गोटे वीडियो मान गले आज एटा सेटा काल सेटा या को चलो हैं माने हम बे पाठ पढ़ोई ना नहीं एगलो कीपर खाकाल देखे गाड़ीटा चलो केमती रिपेयर हम केमती बाहर कर धोई कि नहीं चलो इंग्लिश एग्जाम में